गुड मॉर्निंग ऑल फ्रेंड्स। जैसा कि आज आप हमारे पास देख रहे हैं, ये कुछ कंपोनेंट्स हैं। इनके ज़रिए हम आपको एक एम्पलीफायर बना के दिखाएंगे। हमने लिए है ये TDA 2025 IC। थोड़ा सा फोकस करके दिखा दूँगा आपको। ये देखिए TDA 2025 IC है। दो हमने कैपेसिटर लिए हैं, ये वाले। ये है 470 UF 10 वोल्ट। 4 कैपेसिटर लिए हमने 100 UF 16 वोल्ट के। ये देखिए 2 पीस लिए हमने 223J नॉन पोलरेटर कैपेसिटर। आइए हम बना के दिखाते हैं। जैसे कि ये IC का डायग्राम दिख रहा है आपको। ये इस तरफ से जो कट लगा हुआ है, इधर से हम 1 नंबर पिन गिनना स्टार्ट करेंगे। तो 1 से 8 इधर और 9 से 16 इधर। तो सबसे पहले हम इधर से 4 और 5 और इधर से 12 और 13 नंबर और इधर से 9 नंबर को एक जगह कॉमन कर देंगे ग्राउंड के लिए। आइए हम करके दिखाते हैं आपको। ये हमने इधर से 1 2 3 4 और 5 इधर घुमा लिए और ऐसे इधर ये 9 10 11 12 और एक 13 प्लस ये 9, ये तीनों को कॉमन कर देंगे। इसको आप किसी सर्किट प्लेट पे बना सकते हैं। एक वायर ले लिया हमने, 9 नंबर में कर दिया। देखिए 3 और 4 में कर दिया कॉमन। ये 3 और 4 में कॉमन कर दिया हमने। इधर 12 और 13। ये देखिए हमने 12 13 5 6 4 5 और ये 9 नंबर कॉमन कर दिया है। कुछ तार सही हुए नहीं निकल रहे हैं, तो इनको सही कर दे ताकि ये इधर उधर शॉर्ट ना हो। सोल्डिंग अच्छे से करें। चलिए आगे दिखाते हैं आपको। इसके बाद में हम एक कैपेसिटर लेंगे 100 UF का। इसको 2 और 3 में हम कनेक्शन कर देंगे। इसी प्रकार हम 14 और 15 पे सेम ऐसे ही एक कैपेसिटर लगा देंगे।
हमारे पास स्टैंड नहीं है इसको पकड़ने के लिए, इसलिए थोड़ा हाथ से ही कर रहे हैं। सोल्ड कर देंगे, 1 मिनट हम सोल्ड करके दिखाते हैं आपको। सोल्डिंग अच्छे से करें ताकि लेना। उसके बाद में हम लगाएंगे ये 100 यूएफ का कैपेसिटर। इसको 6 नंबर में हम प्लस देंगे और ग्राउंड को ग्राउंड में अटैच कर देंगे। ये इधर हमारा प्लस है, ये 6 नंबर में हमने प्लस को जोड़ दिया। ग्राउंड को इधर पीछे की तरफ ही ग्राउंड कर देंगे। ये हमारा ग्राउंड हो गया। ठीक है, ऐसे ही कैपेसिटर और सामने की तरफ 11 और 12 पे लगाएंगे। 12 नंबर माइनस रहेगा और 11 नंबर प्लस रहेगा। ग्यारह पे प्लस कर दिया हमने। और ये 12 पे माइनस को सोल्डिंग अच्छे से करें। अब देखिए दोस्तों, 7 नंबर और 10 नंबर में हमारे को ये पीएफ लगाना है। दोनों एक एक लगाने हैं, एक 10 में एक 7 में, ये हम लगा देते हैं। ये लगा दिया हमने 10 नंबर में। ऐसे एक हम 7 नंबर में लगा देंगे इधर। ये हमने 7 नंबर में लगा दिया एक पीएफ। अब हमारे पास दोस्तों ये 2 कैपेसिटर बच गए हैं 470 यूएफ के। तो इसको 2 नंबर और 15 नंबर में कनेक्शन करेंगे प्लस की साइड से। ये देखिए, ये हमारा 2 नंबर है। ये हमने 2 नंबर में कनेक्शन कर दिया इसका। और ये हमारा 15 नंबर है इस साइड, इसको हम 15 नंबर में करेंगे प्लस से। ये देखिए दोस्तों, ये 15 में हो गया और इधर ये 2 में हो गया। अब दोस्तों इसका पावर के लिए हम कनेक्शन करेंगे। इसमें हम 5 वोल्ट से 12 वोल्ट तक दे सकते हैं, 2 एम्पियर, 1 एम्पियर से 2 एम्पियर तक। तो इसका जो 16 नंबर है उसमें हम प्लस देंगे और जो ग्राउंड है वो ग्राउंड में दे देंगे। ये हमने प्लस दे दिया। सोल्डिंग थोड़ा सा अच्छे से कर दे ताकि ये सोल्डिंग टूटे ना। और जो ग्राउंड है वो ग्राउंड में दे देंगे हम। ग्राउंड ये हमने 9 नंबर से ग्राउंड दे दिया इसको। कहीं से भी दे सकते हैं आप, 9 से 11 से 5 से कॉमन की हुई है, या थोड़ा कंजस्टेड एरिया हो गया इसलिए हम 9 नंबर से दे रहे हैं।
ये हमने ग्राउंड दे दिया इसको। अब जो दोस्तों हमारे 470 यूएफ के जो 2 कंडेंसर के एक सीरीज बचे हुए हैं, इसमें लेफ्ट राइट स्पीकर का आ जाएगा। अब देखिए हम स्पीकर के कनेक्शन करते हैं। अब ये एक स्पीकर आ गया, इसको हम इसका प्लस इसमें लगा देंगे और इसका जो माइनस है वो ग्राउंड में लगा देंगे। तो ग्राउंड हम स्पीकर्स का यहीं से जोड़ लेंगे। ये तार हमने एक्स्ट्रा था निकला हुआ, तो हमने इधर निकाल लिया था। ये हमने 2 स्पीकर ले लिए, दोनों स्पीकर का ग्राउंड ले लिया और ये जो हमारा सर्किट है इसके ग्राउंड में जोड़ दिया। ग्राउंड में जुड़ गया है और ये दोनों जो इसके स्पीकर के फेस हैं पॉजिटिव, ये दोनों 425 वाले कैपेसिटर में जुड़ जाएंगे। ये हमने एक स्पीकर का जोड़ दिया इसमें। ये दूसरा वाला स्पीकर का प्लस आ गया। चलिए दोस्तों, ये हमारा जो पावर सप्लाई के लिए जो हमने 9 नंबर से ग्राउंड दिया था, ये वायर टूट गया है। इसको वापस से हम सोल्ड कर रहे हैं। आप सोल्डिंग थोड़ी अच्छे से करें, नहीं तो आपका सर्किट चलेगा नहीं। अब ये जो हमारा दूसरा प्लस रहा है उसको हम इस वाले कैपेसिटर में जोड़ देंगे 450 के। तो ये दोस्तों हमने एक ऑक्स केबल ली है स्टीरियो, इसका कॉमन तो कॉमन में जोड़ देंगे हम। अब इनके एक एक सिरे बचे हुए हैं, इसे लेफ्ट राइट लेंगे हम। ये देखिए, एक से लेफ्ट लेंगे, दूसरे का जो सिरा बचा हुआ है उससे राइट लेंगे। इससे राइट चैनल ले लिया हमने। ये अपना कंप्लीट हो गया है। अब अपने को इनपुट और आउटपुट देना है केवल। अच्छे से कनेक्शन वगैरह चेक कर ले, कोई कनेक्शन वगैरह टूटा हुआ नहीं हो, क्योंकि इतनी वायरिंग ज़्यादा हो गई। अच्छा, इसको रख दिया हमने। अब इसको पावर देंगे। ये देखिए दोस्तों, ये हमने स्पीकर लगा दिया है। ये सर्किट है पूरा और ऑक्स केबल हमने लैपटॉप से कनेक्ट कर दी है और इसको प्ले करके दिखाते हैं आपको। ये देखिए, तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आपको इसमें कुछ समस्या हो तो हमारे को कृपया कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये हमारा सर्किट है।